ये वीडियो देखें, ये नई टेक्नोलॉजी का मीटर आया है, ये लगाने की वीडियो है। ये देखें न्यू मीटर आ गए हैं अब, जो चिप के साथ और हमारे फिंगरप्रिंट के साथ सेंसर मीटर आए। ये वाले फाइबर केबल है, ये देखें इंटरनेट की। ये इंटरनेट के लिए फाइबर केबल इस मीटर में लगाई जाती है। ये देखें टॉप क्लास के मीटर है न्यू। ये कैसे काम करते हैं ये आप देख रहे हैं ना। इनकी लुक